हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ आपके साथ यास्मीन। शाहिद कपूर और कियारा आडवाणी की फिल्म कबीर सिंह बॉक्स ऑफिस पर कमाई के झंडे गाड़ रही है। कबीर सिंह की सक्सेस से फिल्म की पूरी टीम काफी खुश है। वहीं सोशल मीडिया पर फैंस भी कबीर सिंह की सक्सेस को सेलिब्रेट कर रहे हैं, लेकिन ये सेलिब्रेशन थोड़ा हटके है। दरअसल फैंस मीम्स बनाकर शाहिद के बहाने अक्षय कुमार को ट्रोल कर रहे हैं। एक मीम में अक्षय कुमार को रोते हुए दिखाया गया है। कैप्शन में लिखा है, ये दुख खत्म क्यों नहीं होता है। वहीं दूसरे मीम में फिल्म हेरा फेरी का एक सीन है, जहां परेश रावल अक्षय कुमार को कह रहे हैं, अरे शर्म नहीं आती है, तेरी वजह से मेरा आत्महत्या करने का टाइम आ गया है। वहीं शाहिद कपूर की फिल्म कबीर सिंह की सफलता पर रोते चीखते हुए अक्षय कुमार। इसके अलावा एक मीम में अक्षय कुमार और शाहिद बॉक्सिंग रिंग में दिख रहे हैं। मीम में शाहिद ने अक्षय को दबोच कर रखा है। वैसे सोशल मीडिया पर यूजर्स ने सिर्फ अक्षय को ही ट्रोल नहीं किया, बल्कि कबीर सिंह के चलते यूजर्स ने सलमान और रणवीर सिंह पर भी फनी मीम्स बनाए हैं। बात करें फिल्म कबीर सिंह की, तो इस फिल्म ने अब तक बॉक्स ऑफिस पर 120 करोड़ रुपए का कारोबार कर लिया है। फिल्म में शाहिद और कियारा की एक्टिंग की जमकर तारीफ भी हो रही है। वेल, देखने वाली बात तो अब ये होगी कि कबीर सिंह की सक्सेस को लेकर सोशल मीडिया पर ट्रोल हो रहे अक्षय इस पर कैसे रिएक्ट करते हैं। वैसे आपको कबीर सिंह कैसी लगी, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और कबीर सिंह वहां ठहर जाते हैं जहां प्रीति आती है, तो उनको तो बुलाना पड़ेगा। गिव इट अप फॉर कियारा आडवाणी, लेडीज एंड जेंटलमैन, प्रीति। प्रीति बोल रहे थे यार। Welcome, Kiara, and congratulations on all this. A visionary, and I think he's just killed it. Give it up for the one, the only, Sandeep Reddy. Well done. The director of the movie, of course, he's written it. He's created this masterpiece. Sir, some serious female fan following, sir. The first question to you is, and that is, sir, खुद का, you know, खुद का कितना हिस्सा do you see in Kabir Singh? Because you are the one who's actually got him to life. So कितना दिखते हैं खुद को इसमें? Yeah, I mean, whenever a writer writes anything, personal infliction will come to some extent. Right. I don't know the percentage, but there is a little bit of me in this. So how many times have you been heartbroken, sir? बहुत straight हो गया। दो-तीन बार हुआ है। हुआ है ना दो-तीन बार? ये वाला कौन सी बार वाला है सर? थैंक यू सर ने स्माइल से बता दिया, तुमको बाहर देखूंगा मैं, कबीर सिंह मेरे अंदर भी है। और कियारा, यू नो, बीइंग प्रीति इन दिस मूवी, एंड जैसा मैंने कहा, ठहराव आ जाता है आपके सामने, ही समथिंग एल्स, अदरवाइज ही समथिंग एल्स। कैसा लगा उनका लव इंटरेस्ट इस मूवी में प्ले करने को? आई थिंक आई एम वेरी वेरी लकी दैट आई गॉट टू बी अ पार्ट ऑफ अ लव स्टोरी दैट्स सो डीप, एंड टू हैव शाहिद एज Kabir, it's just made my life easier as Preeti. So thank you, Shahid, and thank you, sir. I've never said this, I have many times actually, but I think every actor, actress dreams of like a very intense, deep love story, and I'm really lucky this one came my way. Shahid, you know, you've given us some of the best test performances of the industry, and I can say it, I'm sure yahan pe bahut sare log usko back karne ke liye taiyar hai. This time it's completely hatke, but apna kitna hissa isme dala hai? How much of Shahid are we going to see in Kabir Singh? First of all, I want to send on my love to all you guys at the back. Thank you so much for coming here. You guys are the reason why we make movies, so you guys count the most. Thank you. This is a very special film. Kabir Singh is a film that's straight from the heart. And I think the best films are the ones that are straight from the heart. And I think the heart belongs to Sandeep. I don't know when it got broke, but a lot of shit happened after it got broke. So you'll see all of that in the world of Kabir Singh. It's a very emotional arc that was so exciting, good an opportunity as an actor. We've put a lot of heart and soul into this film. It's been a very, very long, very intense journey. We've all been through a very intense journey for a year. And we really hope that people can feel the pain, the angst, the love that Kabir Singh is trying to honestly depict in the film on the 21st of June. Of course, zordar taliyan. He's made the movie his own.
माइक पे बोलना संदीप. एनी कैरेक्टर, सी एनी कैरेक्टर इन एनी फिल्म, इफ अ राइटर डायरेक्टर ऑफर्स टू एन एक्टर, इट कांट बी एग्जैक्टली ऑफ दैट कैरेक्टर. इट्स अ ब्लेंड ऑफ शाहिद कपूर एंड कबीर सिंह. यू नो द परसेंटेज, ही विल बी नोइंग इट बेटर दैन मी व्हाट परसेंटेज ऑफ शाहिद वाज मिक्स्ड विद कबीर विद एनी एक्टर. एंड दिस इज ऑब्वियसली इट्स हिज. बट मेनी डेज यूज्ड टू गिव मी दैट एक्सप्रेशन दैट यू आर स्क्रूइंग माय फिल्म अप. Don't do this to me. You have no idea what Arjun Reddy means to me. Many days used to give me this expression. कि आज तू क्या कर रहा है यार, ये मत कर यार, रुक जाए यार. But sir, tell them today, tell them everything. He's killed it, sir. He's killed it, na. बंदा. Mike, Sandeep, Mike पे बोला. How should I say that for you to? Please, sir, we've got it, sir. We know you are a man of few words, and आपका काम आपके लिए बोलता है. There's another gentleman जिनका काम उनके लिए बोलता है. He is a rock star, someone who knows what the people want. The one, the only, Mr. Bhushan Kumar, ladies and gentlemen, MD and Chairman T Series. You sirs, and also Cinnabon Studio. So may I invite on stage Mr. Murad Khetani and Ashwin Wadhwa sir. They've backed this wonderful project. And the way they've done it, I'm sure results हम सबके सामने हैं और 21 तारीख को होंगे भी. Bhushan sir, we all know कि हर बार you know you have this आदत of hitting the ball out of the park. This time also सारे records break करने के लिए all set. Yeah, all set. And I just want to congratulate Shahid. Picture देखी है. This is just I think 2% of what the film is. पार्क की नजर सर वही है सर. जोरदार तालियां फॉर दिस अमेजिंग टीम लेडीज एंड जेंटलमैन ऑफ कबीर सिंह. वी विल हैव अ क्विक फोटो ऑफ फॉर यू गाइस. या एंड जी माइक्स ले लेंगे एंड देन वी विल टेक द क्वेश्चंस. ये वाला इधर है, अरे यहां पे हेलो इधर. लेट्स से कबीर सिंह देसी वाला सामने है. सेंटर सेंटर सर, सेंटर यहां पे. ग्रेट, थैंक यू सो मच. सो या डिफरेंट अंदाज देखिए, डिफरेंट स्टाइल देखिए. जैसे अल्कोहल बहुत गर्मी थी, आइस वाला मस्त था. बहुत गर्मी हो जाती है ना बॉम्बे में. कितने किसी भी सीन होंगे आपके देखना पड़ेगा 21 जून. उसी का पैसा है. चर्चा मेरा सवाल आपसे ये था. सबसे पहले तो ट्रेलर बहुत ही बेहतरीन था और थैंक यू बड़ी. और एक चीज आपने नोटिस किया होगा, टीजर में भी गाली थी और अभी भी नोटिस किया होगा कि आपके एक्शन और रोमांस से ज्यादा आपकी गाली पे सीटी बजी थी सर. तो मेरा सवाल ये था, खैर फिल्म में तो गालियां मनोरंजन के लिए डाला गया है, पर आपका रियल लाइफ में गाली से कैसा एक्सपीरियंस है? आखिर आपकी नजरों में गाली है क्या और इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है? बेटा PhD करना पड़ेगा ये सवाल. गाली के ऊपर आज तक PhD का ऐसा कहीं पे भी सिलेबस में है नहीं, सिर्फ कबीर सिंह के सिलेबस में हो. नो बट मैंने इसलिए शुरुआत में जब हम लोगों ने थोड़ी बहुत बात की थी फिल्म की, मैंने यही कहा था कि प्लीज़ आप फिल्म की जो सोल है, फिल्म की जो लव स्टोरी है और जो कैरेक्टर का पेन है, प्लीज़ उसको समझने की कोशिश कीजिएगा. आप 2.5 मिनट का ट्रेलर देख रहे हैं, उसमें ज़्यादातर फिल्म की कहानी और क्योंकि ये टाइटल रोल है इसलिए कैरेक्टर का एटीट्यूड, क्योंकि आप कबीर सिंह को देखने आ रहे हैं, सो यू वुड नीड टू नो कि कबीर सिंह है कौन. मैं 2.5 घंटे उसको झेल पाऊँगा नहीं झेल पाऊँगा? मुझे एंटरटेन करेगा, मुझे रुलाएगा, मुझे हंसाएगा, क्या करेगा? सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द पीपल टू अंडरस्टैंड द वर्ल्ड ऑफ कबीर सिंह एंड द हेड स्पेस ऑफ द कैरेक्टर. तो इसके अंदर जो भी चीज़ें दिखाई गई हैं, येस द कैरेक्टर हैज़ अ क्रेजी एटीट्यूड एंड येस दैट्स एक्साइटिंग, बट द फिल्म इज नॉट जस्ट एक्साइटिंग, देयर इज अ लॉट मोर टू इट. शायद ऑन योर लेफ्ट. हाय, दिस इज सिमरन सिंह हियर एंड कांग्रेचुलेशंस टू द टीम फॉर द फैंटास्टिक ट्रेलर. मेरा सवाल आपसे ये कि आपको जब हमने जब भी ऐसे रोल्स में देखा ना, एजी रोल जैसे हमने अभी जस्ट आपने भी बात की कमीने हो, थोड़ा सा मिसिंग होता है, बट इस मूवी में वो दिखाई दे रहा है, तो आप वो बताइए कि हाउ डिफरेंट इज इट व्हेन यू प्ले सच अ रोल और व्हेन यू चूज सच अ फिल्म, यू हैव टू, बिकॉज हमने अर्जुन रेड्डी देखी है, इट्स अ वेरी डार्क फिल्म, मतलब देखा जाए तो उसको एक जिस हिसाब से ट्विस्ट किया गया है, जो एड किया गया बॉलीवुड नेस जो हम अगर कहे, सो यू ओनली सर, यू ओनली आप ही बताइए. आई थिंक कुछ हद तक इस सवाल का जवाब संदीप को देना चाहिए. फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच फॉर सेइंग दैट यू लाइक द ट्रेलर. अर्जुन रेड्डी अगर आपने देखी है तो वो बहुत ज़्यादा पसंद आई थी लोगों को, एंड बिकॉज इट्स अ लव स्टोरी एंड इट्स अ स्टोरी अबाउट हार्ट ब्रेक ऑल्सो, तो उसके अंदर ऑफकोर्स इमोशनल मोमेंट्स होंगे, पैशनेट मोमेंट्स होंगे,
technically dark moments honge, lekin overall it's a very beautiful film and a very passionate film. Isko kahin bhi Bollywoodized word mujhe actually pasand nahi hai, because uska matlab kya hota hai mujhe pata nahi. कौन सी चीजें फिल्म को बॉलीवुडाइज करती हैं? अगर देखा जाए तो नहीं, फिल्म फिल्म की जो एनर्जी है और जो वर्ल्ड है हमने उसको चेंज नहीं किया है. इनफैक्ट मे बी संदीप यू वुड लाइक टू कमेंट ऑन दैट दैट इट्स वेरी सिमिलर टू अर्जुन रेड्डी और यू नो या इट्स प्रीटी मच सिमिलर बट यू नो वंस द रीजन एंड द टोपोग्राफी चेंजेस विद द कैरेक्टर फ्रॉम फ्रॉम रेड्डी फ्रॉम हैदराबाद मैंगलोर टू सिंह फ्रॉम दिल्ली टू बॉम्बे सो थिंग्स लाइक दैट विल चेंज विद द with the region and the character and the caste system in the north. So other than that, I think we kept the core emotion same and tried to treat it in a little different way, we didn't change the skeleton of the film or the core emotion of the film.